इस खबर को जरा ध्यान से देखिएगा। आपका कफ सिरप जहरीला तो नहीं। जिस कफ सिरप को आप खांसी की दवा समझकर पी रहे हैं वो आपके लिए जहर का काम तो नहीं कर रहा। यह सवाल इसलिए भी क्योंकि 2 और कफ सिरप में तय मात्रा से ज्यादा खतरनाक केमिकल्स मिले हैं। मध्य प्रदेश में कफ सिरप के सैंपल की जांच में 2 और कफ सिरप जहरीले निकले। सिरप में डायएथिलीन ग्लाइकॉल की ज्यादा मात्रा मिली है। रिलाइव कफ रेसिपी फ्रेश टीआर में खतरनाक केमिकल मिले हैं। ये दोनों ही कफ सिरप गुजरात में बनाए जा रहे हैं। तो आपको बता दें कि ये जहरीला है, यानी इसमें केमिकल जरूर से ज्यादा, तय मात्रा जो होती है उससे कहीं ज्यादा खतरनाक केमिकल्स मिले हैं। और ये 2 और कफ सिरप हैं। और इसमें खास बात यह है कि दोनों ही कफ सिरप हम आपको तस्वीरों में दिखा रहे हैं, यानी रेसिपी फ्रेश टीआर और उसके अलावा जो दूसरा कफ सिरप है, ये दोनों गुजरात में बनाए जाते हैं। और जहरीले कफ सिरप पर विस्तार से बतलाने से पहले जरा आपको उन 3 कफ सिरप के बारे में बता दें जो जहरीले यानी पॉइजनस निकले। अब तक की जांच में 3 कफ सिरप जहरीले निकले हैं। एक है कोल्ड्रिफ, इसमें डायएथिलीन ग्लाइकॉल DEG 48.6% मिला है। वहीं रिलाइव CF में भी जहरीला डायएथिलीन ग्लाइकॉल DEG मिला है। उसके अलावा रेसिपी फ्रेश टीआर में भी डायएथिलीन ग्लाइकॉल ज्यादा मिला है। और अब तक जहरीला कफ सिरप पीने से मध्य प्रदेश की बात करें, उसके अलावा राजस्थान की बात करें, यानी दोनों ही प्रदेशों को मिलाकर 19 बच्चों की दुखद मौत हो गई। तो कितनी खतरनाक ये खबर है, किस तरह से बच्चों की जिंदगी से खेला जाता है। और इनमें से जो 2 दवाइयों के बारे में हम बता रहे थे वो तो गुजरात में बनती हैं। तो कितना जहरीला ये है आप समझ सकते हैं। तो आपको बता दें 3 कफ पहले जहरीले निकले, उसमें क्या क्या मिला वो हम आपको बता रहे हैं। उसके अलावा 2 और कफ सिरप जो हैं वो जहरीले मिले हैं। और ये दोनों ही कफ सिरप जो हैं वो गुजरात में बने हैं। तो हम आपको तस्वीरों में दिखा रहे हैं। कोल्ड्रिफ में डायएथिलीन ग्लाइकॉल 48.6% मिला है, जो ज्यादा है। उसके अलावा रिलाइफ CF, इसमें भी जहरीला डायएथिलीन ग्लाइकॉल मिला है। और साथ ही साथ रेसिपी फ्रेश टीआर, इसमें भी ये ज्यादा मात्रा में है। यानी ये कितने डेंजरस है। अब तक जहरीला कफ पीने से मध्य प्रदेश और राजस्थान की बात करें 19 बच्चों की मौत हो चुकी है। और हमारे 2 सहयोगी इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। शंकर आनंद सुप्रीम कोर्ट में, उसके अलावा पहले मैं रुख करूंगा मेरे सहयोगी भोपाल से सीधे जुड़ रहे हैं मनोज। मनोज, 2 और कफ सिरप्स के बारे में इंफॉर्मेशन मिली है, जानकारी मिली है। जो रिलाइफ और रेसिपी फ्रेश टीआर जो आप कह रहे थे पंकज, वाकई मध्य प्रदेश में बड़ी हैरानी की बात है, क्योंकि कोल्ड्रिफ पहले सामने आया और कोल्ड्रिफ मौत की वजह बना 15 बच्चों की। और 7 बच्चे अभी भी पंकज नागपुर के अस्पतालों में जिंदगी और मौत के बीच झूल रहे हैं। इसके बाद सरकार जागी और सरकार ने जब इधर उधर छापे मारे और उसके बाद जो सैंपल जमा किए, उन सैंपल के आधार पर ये 2 नए सिरप सामने आए। और जिनमें जो DEG डायएथिलीन ग्लाइकोल की जो मात्रा है वो जरूरत से ज्यादा पाई गई, जानलेवा पाई गई, टॉक्सिक पाई गई। तो फिलहाल सरकार की तरफ से इन दोनों पर पाबंदी लगा दी गई है। और मध्य प्रदेश की सरकार ने पत्र लिखा है गुजरात की सरकार को, कि ड्रग डिपार्टमेंट को, कि आप इसकी जांच करके हमको आगे बताएं। और इसके अलावा केंद्र सरकार को भी पत्र लिखकर अवगत कराया गया है। और मनोज, मोहन यादव ने भी साफ ये कह दिया कि कड़ा से कड़ा कदम उठाया जाएगा, जो सजा जिसको देनी है उसको दी जाएगी सजा। वाकई पंकज, क्योंकि मध्य प्रदेश में भी इसके बाद जैसा कि 3 ड्रग के जो ड्रग डिपार्टमेंट के ड्रग इंस्पेक्टर्स हैं, 3 इनको सस्पेंड किया गया है। इसके अलावा जो ड्रग कंट्रोलर हैं स्टेट के होते हैं जो पूरे मध्य प्रदेश के, उनको हटा दिया गया है। तो ये फिलहाल सरकार की तरफ से कार्रवाई हुई। और जैसा कि FIR आपने देखी थी कि FIR में डॉक्टर पंकज सोनी को गिरफ्तार किया गया था। और अभी जो टीम है, हमको सूत्र बता रहे हैं पुलिस के कि चेन्नई टीम पहुंचने वाली है। और जल्दी ही जो कंपनी कोल्ड्रिफ बनाती थी उसके जो संचालक हैं, उसके बनाने वाले हैं, निर्माता हैं, उनकी गिरफ्तारी। मनोज, आप बने रहिए मेरे साथ, मैं जरा लौटता हूं आपके पास। इस बीच आपको बता दें, ये जो जहरीला कफ सिरप है, इसको लेकर मचे हाहाकार के बीच ये पूरा का पूरा जो मसला है सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया। कफ सिरप से बच्चों की मौत मामले में सुप्रीम कोर्ट में एक जनहित याचिका दाखिल की गई, जिसमें कफ सिरप मामले की CBI जांच कराने की मांग की गई। साथ ही साथ ये जो एप्लीकेशन, इसमें लापरवाह अफसरों पर FIR दर्ज करने की मांग भी की गई। इस जनहित याचिका में पूरे देश भर में सिरप की बिक्री पर रोक लगाने की मांग की गई है। शंकर आनंद मेरे सहयोगी। शंकर, इस पर क्या अपडेट है? देखिए पंकज जी, ये बेहद संवेदनशील मसला है, क्योंकि छोटे छोटे बच्चों से जुड़ा मामला है। और इसी मामले की गंभीरता को देखते हुए
विशाल तिवारी जो सुप्रीम कोर्ट के एक एडवोकेट हैं, उनके द्वारा जनहित याचिका दायर की गई है और जनहित याचिका दायर करके इस मामले की विस्तार से तफ्तीश कराने और इस मामले में जो भी गुनाहगार है उसके खिलाफ ठोस कार्रवाई करने की मांग की गई है। इसके साथ ही इसमें ये भी मांग की गई है कि इस मामले में जो रिटायर्ड जज हैं उनके अध्यक्षता में इस मामले की जांच होनी चाहिए और ये मामला सिर्फ मध्य प्रदेश तक सीमित नहीं है, बल्कि राजस्थान, पंजाब और कई अन्य राज्यों में इस तरह की जानकारी निकल के सामने आ रही है और छोटे छोटे बच्चों से जुड़ा ये मसला है। तो इन तमाम मामलों पर एक विस्तार से तमाम जानकारियों को इकट्ठा किया गया और इस मामले पर जिस तरह से एडवोकेट विशाल तिवारी के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका दायर की गई है, तो इस मामले पर जल्द ही सुनवाई के लिए वक्त मुकर्रर किया जा सकता है और हो सकता है 1 से 2 दिनों के अंदर में तारीख मुकर्रर हो जाएगी और तारीख मुकर्रर होने के बाद सुप्रीम कोर्ट इस मामले में किन किन संस्थाओं को इस मामले पर नोटिस जारी करेगी और क्या इस मामले में सीबीआई जांच होनी चाहिए, इस मामले पर कोर्ट के द्वारा फैसला लिया जा सकता है। मनोज, जितनी ये फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं, कुछ तो गुजरात की हैं, उसके बारे में कुछ इंफॉर्मेशन मिल पाई क्या? उनकी तरफ से कोई तर्क आया क्या? रिप्लाई नहीं आया क्योंकि मध्य प्रदेश की सरकार ने चिट्ठी लिखी है गुजरात की सरकार को, क्योंकि मैन्युफैक्चर। तो आपको बता दें कि यह मामला पूरा अब सुप्रीम कोर्ट में है, जैसा कि हमने आपको बताया, और अभी ये एप्लीकेशन डाली गई है कि एफआईआर दर्ज हो इनके खिलाफ।